सामान्य यांच्या हक्काचा आवाज जागर जनस्थान अंग्रेजी के बहुत सफर में ज्ञान साहाके शकते जीवन शशि जनते सा आम्ही असेचनी ही जावे चिर से जिंदगी से जिंदगी जीएसटीसी सिस्टम है हर दिन राष्ट्रीय क्षेत्र की शुरुआत पीयूष भौरन से भी श्री शाकल जी जी सामाजिक संज्ञा जी जन संघ साथियों उन्हें आने के देर हो गया हम फिर आने निकलते सेशन चालू और और इनसे का एक फीस और जैसे और इनसे होने के लिए कहे होते हैं तो जिंदगी इस समय हम कभी असली सी चोट तो आ जाती है और और इनसे के सुनने के बाद दुख हो गया देश का प्रधानमंत्री देशवासियों का प्रधानमंत्री होता है किसी एक पार्टी का प्रधानमंत्री होता है देश की जिम्मेदारी उनके कंधे पर होती है मगर उन्होंने आज जो शुरुआत की देश के भूतपूर्व प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू इनके ऊपर किसी श्रम करने की जवाहरलाल नेहरू ऐसे प्रधानमंत्री हो गए कि देश के आजादी के लिए जिन साथियों ने अपना जीवन का अच्छा समय अंग्रेजों को तो जेलों में कटाया इनमें से जो महान नेता थे महात्मा गांधी जी के साथ थे इसमें जवाहरलाल नेहरू थे आजादी होशल होने के बाद इस देश का चेहरा बदलने के लिए दुनिया में देश का नाम बदलने के लिए जिन लोगों ने काम किया इन जवाहरलाल नेहरू पर नजरअंदाज नहीं कर सकते प्रधानमंत्री के रूप से उन्होंने अपने कंधे पर जिम्मेदारी हुई और उन्हें लगता है कि सबसे बड़ा काम उन्होंने किया कि आजादी होमसेल होने के बाद उन्होंने देश को प्रजातंत्र के रास्ते भर ले गए और आज देश में जो जवाक हम देखते हैं इस जवापसी की शुरुआत उसको ताकत देने की भूमिका जवाहरलाल नेहरू ने की इसके साथ साथ देश चेहरा चेहरे ओर न हो तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी उसे हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते इस पर उन्होंने बहुत ध्यान दिया तीसरी एक बात की उन्होंने की जैसे बहुत बड़े इजुगेशन खोजे के, इंडस्ट्रीज खोजे के शुरुआती ने इस क्षेत्र में काम करने के लिए लोग आगे नहीं आते थे तो सरकार ने इसे भूमिका ले ली और देश में कई मेरी फैक्ट्री लगाकर देश का चेहरा बदलने का काम उन्होंने किया और ऐसे योगदान देने वाले प्रधानमंत्री और आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन्होंने सदन में सब भाषण की जो शुरुआत की वो शुरुआत जवाहरलाल नेहरू के ऊपर किसी करने की बात और ये बात अच्छी नहीं है राजनीति में अलग अलग विचारधारा होती है मतलब भिन्नता होती और तो जिन्होंने देश के लिए कुछ काम किया तो आप कहीं नज़रअंदाज नहीं कर सकते चाहे जवाहरलाल नेहरू हो चाहे लाल बहादुर शास्त्री हो चाहे इंदिरा गांधी हो इन सभी ने कुछ न कुछ देश के लिए अच्छा काम किया है तो ये हम लोगों ने ध्यान में रखना चाहिए मगर प्रधानमंत्री खुद इस पर ध्यान नहीं देते बहुत बुरी बात आज हमने अभी देखी मगर ठीक है उन्होंने एक जनर चार का स्वीकार किया है मे पूरा विश्वास है कि देसी नहीं खरीदी ऐसे गलत चार एक इतिहास का लोगों के सामने रखने का काम करने वाली जो विचारधारा है उसको दूर रखने का काम अच्छी तरीके से कर मैं यहाँ ज्यादा खोलने के लिए खड़ा नहीं हूँ मुझे यह बताया गया कि आपसे से कुछ साथियों को कुछ क्वेश्चन पूछना हो और मेरी राय इस क्वेश्चन पर जानना चाहते हैं तो जो कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं और जो कुछ पूछना है तो जरूर पूछ सकते हैं है। तो हम में से कुछ साथी जो सवाल पूछना चाहते थे हाँ जी प्लीज हर्ष माइक सुन सकते गया तो ऐसे ही बोल ऐसी जब यूनिवर्सिटियों को छावनी बना दिया जाए और विरोधों को इतना दबा दिया जाए कि अगर कोई विद्यार्थी विरोध करने आए तो उसके एकेडमिक के साथ साथ उसके ऊपर केसेस लगा दिए जाएं हाल ही में दो दिन पहले विश्वविद्यालय में दिल्ली विश्वविद्यालय में दिन से एक प्रोफेशन आंदोलन कर रही थी उसके साथ एक छात्र जो था उसकी उसकी आवाज को दबाने के लिए उसके ऊपर चाय की पूरी चाय बनती भी खोलती भी, चाय ऊपर गई, उसको जला दिया गया तो ऐसे में हम छात्र जो विरोध करना चाहते अपनी बात रखना चाहते रखे तो रखे कैसे आजकल एक रास तैयार किया गया है जो सांप्रदायिक विषयों का पुरस्कार करता है जो नौजवान अपनी राय रखने के लिए आगे आता है संघर्ष करने की बात करता है कि उनके ऊपर व्यक्तिगत हमले करके एक तरह की दहशत पैदा करने का काम का शक्ति आता है इसकी शुरुआत मैं जानता हूं कि दिल्ली यूनिवर्सिटी से होगी और ये दिल्ली यूनिवर्सिटी तक से थे थे थे। हो चाहे मुंबई हो चाहे अन्य यूनिवर्सिटी हो जहाँ जहां अपना विचार रखने का अपना अधिकार है ये नीति लेकर जो नौजान सामने जाता है इसके ऊपर सांप्रदायिक विचारों के जो लोग यूनिवर्सिटी के कुछ अथॉर्टी भी संरक्षण करते तो रास्ता एक ही है कि तो जो सांप्रदायिक शक्ति इन सभी के खिलाफ एक जबरदस्त संगठन हम लोगों को तैयार करना होगा जवाब को जवाब देना होगा अहिंसा से जवाब देना होगा मगर ये गुंजा बजी तरी जो इलेवेंस है इसके खिलाफ हमने मजदूर से खदा लेना है ये होगा और कोई दीपक दीपक नमस्कार साहब मेरा एक क्वेश्चन था कि यूनिवर्सिटी जब एक है पढ़ने वाले सभी साथी एक है तो यूनिवर्सिटी में फीस के स्ट्रक्चर में इतना भेदभाव क्यों है फीस स्ट्रक्चर वो डिफरेंट कॉलेज के अंदर डिफरेंट फीस स्ट्रक्चर है यूनिवर्सिटी एक है स्टूडेंट एक है फिर फीस स्ट्रक्चर चेंज है सर डूसू में कैसा है hmm. अलग अलग कैंपस की अलग अलग फी है एक यूनिवर्सिटी के अंदर सारे कॉलेजेस आते हैं दो सारे कॉलेजेस की अलग अलग फीस स्ट्रक्चर है यही क्वेश्चन <laughs> शहर में रहता हूँ हुग इसी सी चीजें टेक्निकल एजुकेशन इसकी जो फीस होती है हमारे दूसरा मेरा सवाल ये था साहब की नॉर्थ कैंपस जो है उसके अंदर सभी कॉलेज के अंदर हॉस्टल्स प्रोवाइड किए जाते हैं बट साउथ कैंपस के अंदर कोई हॉस्टल नहीं है ना किसी गर्ल्स कॉलेज के अंदर हॉस्टल है ना कोड के अंदर है ये संस्था से जुड़ी वाली ये जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है कॉलेज है इनकी है ये यूनिवर्सिटी की है आज हॉस्टल जैसी सुविधा कॉलेज जैसा यूनिवर्सिटी में नहीं हो सुनने मुझे लगता है कि हम लोगों को मिलकर जो इंस्टीट्यूशन चलाने वाले लोग हैं इनसे मुलाकात करनी पड़ेगी इनके साथ बात करनी होगी साथ भारत सरकार का जो शिक्षा विभाग है जो कंसर्न मिनिस्टर है इन लोगों के साथ आप लोगों को लेकर हम जरूर इनसे बात कर सकते हैं उनके सामने कि दिमाग रख सकते हैं तो फिर इसके डिल्प आप लोगों को हमें देना पड़ेगा हम आपको साथ लेकर यहां के के साथ जाएंगे और ये आपकी जो शिकायत है इनके साथ में रखेगी धन्यवाद वेरी गुड इवनिंग सर सर माई क्वेश्चन इज दैट द रिप्रेसन ऑफ opposition by the गवर्नमेंट government, इज रनिंग running नाउ nowadays, and एंड द अनकॉन्स्टिट्यूशनल यूज ऑफ institution इंस्टीट्यूशन the current गवर्नमेंट How much is this bad for any democracy in the world, sir? It's not only bad, right, it's the worst. And what change is happening in your country. Now, you just just try to detail what exactly happened in Ranchi, in last week. In Dhargad, the chief minister, who was taking different sides, he was as a arrested with this and that's reason. And here since we have, these type of incidences are happening in our country because the, those who are looking after the government at national level, their total efforts is undemocratic, intolerant, and they continuously trying to do this type of issue. से प्लीज माईक दी को पहला मेरा ये क्वेश्चन है कि जैसे हम देखते हैं कि इनक्वालिटी होती है यूनिवर्सिटीज़ में ऑफ कैंपस में इतना प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है अभी हमने देखा कि लेडी श्रीराम की एक लड़की को 40 लाख का पैकेज मिला है वही अगर हम अदिति महाविद्यालय चले जाएँ तो आप ये एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते कि वहाँ का कोई बच्चे को अपॉर्चुनिटी मिलेगी अपॉर्चुनिटी तो, तो छोड़िए बच्चे को प्लेसमेंट में बैठने तक का प्लेसमेंट सैली अच्छा नहीं है हमारे कॉलेज का तो हम कैसे एक्सपेक्ट करें कि हमें आगे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी या हम बे बेरोजगार ही रहेंगे आज तो स्थिति ऐसी है कि इस देश में एक तरह का फर्स्टेशन फायदा हो रहा है फर्स्टेशन इसलिए फायदा हो रहा है ग्रेजुएशन करके मेहनत करके अच्छी तरह से पास होने के बाद જો ઇન્સાનસ્યા એક્સપેક્ટેશન હોય કે રોતા અહીં ગ્રેજુએ હોય કહી તો જવાબ મૂક પર ધ્યાન દેતી खाली लेके देने से ऐसे इसको फसल नहीं होगी आज इन्वेस्टमेंट का सुधारना क्या हो सकता है इन्वेस्टमेंट का कार्य में सुधारने के साथ साथ इंडस्ट्री से तो ज्यादा कैसे निकलेगी इस पर ध्यान देना चाहिए और इसको सफल से पॉलिसी करनी चाहिए ये जब करेंगे तब तो कुछ न कुछ नया इंडस्ट्री या शेयर तैयार होगा और लोग तैयार होगा तो कुछ ना कुछ जॉब तैयार होगी और जॉब तैयार होगी तो नौजवानों के सामने कुछ न कुछ रास्ता दिखाएगा हॉलिसी हम्प्लॉयमेंट ये इशू हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते नई सीढ़ी अनएम्प्लॉयमेंट के इशू पर एक हो जाएगी सरकार के ऊपर धारणा रहेगी तो किसी राजनीति की सरकार हो उन्हें इसमें कुछ ना कुछ दोनों तैयार करना होगा श्रेष्ठ नमस्कार सर मैं शैयद साधव महाराष्ट्र से यहाँ दयाल सिंह कॉलेज में पढ़ता हूँ तो मेरा दो भागों में प्रश्न है पहला हम जब दिल्ली यूनिवर्सिटी में हम अभी बीस साल के हैं शिक्षा ग्रहण करने की प्रक्रिया में है एक राजकीय भूमिका बनाने की प्रक्रिया में है जब आज हम ये पक्ष बदल इतना सब देखते हैं तो एक भूमिका लेने में हमारी बहुत दिक्कत होती है कि क्या सच है या डेवलपमेंट पॉलिटिक्स है ये कौन सा पॉलिटिक्स है तो हम कौन से वो मूल्य कौन से वो पैमाने हम आ, हमें ध्यान देना चाहिए जिन पर जिनसे हम एक अच्छी राजनीतिक भूमिका बना पाए पहली बात एक है कि हम सब लोगों ने एक चीज मजर रखनी चाहिए डेमोक्रेसिक राइट आपका जो अधिकार है वो अधिकार मजबूत होते का काम पहला और जहाँ गलत कुछ काम होता है वहाँ कर गलत को गलत करने की तैयारी रखनी चाहिए और गलत सलाह देने वाले हो गलत कार्यक्रम करने वाले हो हम नजरअंदर नहीं कर सकते हम इसके खिलाफ रह सकते हैं ये स्थिति हम फैला करेंगे तो उन्हें खुदा भरोसा है दल रास्ते से जाने का सलाह कुल देगी नहीं दे दे दे। दूसरा प्रश्न क्या था दूसरा प्रश्न ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी ने महाराष्ट्र में जब 2019 का इलेक्शन लड़ा उससे पहले एक मुद्दा था कि छत्रपति शिवाजी महाराज का सबसे बड़ा स्टैचू अरेबियन सी में बनाया जाएगा जो कि 2022 में पूरा हो जाएगा बनकर आज ये 2024 है गढ़ किलो पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है एक तरफ स्टैचू बनाने का वादा किया था वो भी आज पूरा नहीं हुआ है तो क्या ये डेवलपमेंट की सरकार है ये सरकार जरूरपमेंट इसकी आवश्यकता होती है चाहे जेडिएट का फोन हो चाहे इंडस्ट्री यूनिट हो चाहे अच्छे क्षेत्रीय हो चाहे गांव में बिजली हो पीने का पानी का प्रबंध हो ये की जरूरत है इसमें कोई जरूरत लाइन नहीं मगर हम सब ये करेंगे ये तरह तक हाथ पे पर आने के बाद ये सब विश्व के बारे में अंदाज करके अपने लिमिटेड मैया जी जो विचारधारा है वो फैलाने के लिए काम करना ये भारतीय जनता पार्टी के बीच है अभी उन्होंने एक घंटा प्रधानमंत्री का सीट सुना और इसमें उन्होंने कुछ दो चार बातें बताई बस ज़्यादा से ज़्यादा उन्होंने बातें बताई जिससे जो समाज का अलग अलग क्रोध है चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो चाहे सिख हो या चाहे ईसाई हो इन सभी के बारे में एकता की हजार भारत वाद कहोगे ऐसा विचार उन्होंने सामने रखा नहीं मैं सड़के सिखे इस तरह से बातें उन्होंने सामने रखी कि समाज में હમ કુત લગો કે હિતોથી રક્ષા કરવા વે જનકે ઉપર દેશ કે જિમીદારી હોતી હૈ તરફ સાંપ્રદાયિક વિચારધારા કો મદદ કરવા દેશ કેન કે ખાફ હમ લગો કો જોકા મળેગા તાં આવાજ ઉતાર આવશ્યકતા